हेलो गाइस, वेलकम बैक टू माय न्यू ब्लॉग। आप लोग सोच रहे थे कि आज जिम का वीडियो बनने वाला है, लेकिन जिम का नहीं बनने वाला है। आज मैं जा रहा हूँ, मेरी बाइक सर्विस पे दिया हूँ, जो कि मैंने नहीं लिया हूँ। आगे आगे देखते जाओ कौन सी बाइक लिया हो, कौन सी बाइक सर्विस पे दिया हो। और ये ब्लॉग शायद सेकंड ब्लॉग होगा, इसके पहले एक ब्लॉग डालूँगा मैं, लेकिन मेरा इरादा नहीं था ये ब्लॉग बनाने का, लेकिन मैं बोला चलो बना देता हूँ, बाइक सर्विस पे दिया हूँ। तो आगे आगे देखते जाओ। अभी बज रहा है 9 बज रहा है फ़िलहाल। मैं निकलूँगा 10 बजे। आगे आगे देखते जाओ। बच्चे वाला डर जाएंगे, बोलेंगे अरे क्या लेके आए बोले। अरे बच्चे से पहले थी, बच्चे सो रहे यार, डर गए, बच्चे उड़ गए। पूरी चाली बाहर आ गई थी वो दिन, लेके आया था ना। पूरी चाली आ गई थी बाहर। देखने बोले ये क्या आइटम है साथ में। मैं R15 लेके आ गया था 7 नंबर ऊपर, तो पब्लिक अरे रे यार ये R15 फिर तो गाइस आगे आगे देखते जाओ ब्लॉग। तो अभी मैंने बाइक सर्विस पे दिया हूँ, सर्विस में क्या क्या मैंने चीज़ कराया हूँ तो आगे आगे आपको बताते जाऊँगा, और कहाँ कराया वो भी बताऊँगा। सुपर बाइक और कितना खर्चा आया एक सुपर बाइक लेने पे, जो कि इनलाइन 4। तो उसकी आवाज़ सुनेंगे इंशाल्लाह आज। तो गाइस चलो मैं निकल रहा हूँ। ये पीछे मेरे खड़ा है मोटू, और ये रहा पतलू। मोटू पतलू हम लोग, मेरे दोनों भाई लोग भी है। देखना इधर शर्मा रहा है। ये पतलू बकुर भी आ चुका है। सुबह सुबह बोले क्या मामेल कर रहा है। उसके तरफ क्या हो रहा है अरसलान, बोल रहा कुछ। ये अम्बुजवाड़ी वाला है। ये बहन नहीं लो, इसको मिल जावे। अरे वाह। तैयारी में आके बना लेना। हाँ ना, मेरे को मालूम नहीं था ना भाई। ये इंजेक्टर होते तो गाइस ये डिस्क पैड डला है, इसका थ्रॉटल साफ हो रहा है। एक बार फिटिंग चालू है यहाँ पर। लेट हो गया। ये थ्रॉटल फुल क्लीन। चलो तो गाइस व्हील भी रखी है, टायर अभी तक आया नहीं। कितना टाइम लगेगा टायर में? 2 घंटे लगे। 2 घंटा ना, 2 घंटे में टायर आ जाएगा। ये टायर ऑलमोस्ट ख़त्म है, खड्डा हो चुका है। तो गाइस आफ्ताब भाई भी आ चुके हैं। हेलो गाइस ऑयल निकल रहा है, ऑयल ये ऑयल चेंज करेंगे। गाइस कूलेंट भी चेंज कर रहे हैं। चमक गया ना तो हाँ? तो गाइस टायर भी आ चुका है। ओह
तो गाइस फाइनली नया टायर भी डाल दिया। 15,000 का तो टायर है खाली। तो गाइस टोटल सर्विस फाइनल। मडगार्ड भी नया आ गया। हल्का सी स्क्रैच था मडगार्ड पे, इसलिए चेंज ही करा दिया। चालू करके बताता हूँ, 1 सेकेंड। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बिस्मिल्लाह। बिस्मिल्लाह। चलो कमल भाई, आता जल्दी आऊँगा। गाइस फाइनली लाल है रेडी हो चुकी है। जा रहा हूँ घर की तरफ। घर पे दिखाना ज़रूरी है। अच्छी खासी फिल्म बन चुकी है, अच्छी खासी। भाई बहुत महंगा सामान है इसका तो। चलो माशाल्लाह रेडी तो हो गई अल्हम्दुलिल्लाह। जाते हैं फटाफट घर पे। जिसको दिखाना है पहले उसको दिखाना पड़ेगा। आ रहा आशु, घर पे आ रहा हूँ। कैसा लग रहा है गाइस साउंड? तो गाइस पहुंच चुके हैं 1 नंबर पे। जाम देखो, बाप रे बाप। दिन के टाइम, दिन नहीं दोपहर के टाइम, ऐसा सीन है यहाँ पर। बाप रे बाप, फुल जाम। बेचारे लोग खड़े हैं, उन लोग आरटीओ वाले खड़े नहीं रहेंगे तो और जाम हो जाएगा। गाइस साउंड सुनो। कैसा लग रहा है साउंड? कमेंट में बताओ। कैसी लग रही है मेरी लाल लाल धन्नो? इसका नाम है बड़ा धन्नो। वो ब्लैक वाली मेरी छोटी धन्नो डियो, और ये है लाल धन्नो मेरी बड़ी। कैसी लग रही है कमेंट में बताओ जल्दी जल्दी।